संबोधिनी वेबिनार श्रीमती उर्मिला देवी आरती कॉलेज. फर्स्ट ऑफ ऑल आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज कीप योर माइक म्यूटेड. मेरा जो भी लोग इस वेबिनार सीरीज से जुड़े हैं सबसे अनुरोध है Good afternoon, everyone. Myself, Dr. Deepika Minhas, Assistant Professor in Samhita and Siddhant, welcomes you all in webinar series, that is Ayush Vibhodini. It's a huge pleasure for me to commence this webinar. Is our respected chairman, Engineer Amarjeet Singh Walia, our guest of honor, respected Professor Dr. Vijay Chaudhary, Principal cum Dean, Rajiv Gandhi Government, Postgraduate, Ayurvedic College, Aprola. Our Principal, Dr. Meenakshi Nath, and Vice Principal, Dr. Mridu Sharma. All other respectable delegates and dignitaries, I welcome you all. Ayush Vibhodini is an attempt by Srimati Urmila Devi Ayurvedic College to connect our eminent speakers through webinars to expand our knowledge of Ayurveda. We have 42 speakers in this session. Such a big event is possible only with the constant support and motivation of our chairman, sir, who always agree with full zeal and gives us a free hand. Thank you, sir, for constantly relying on us. Now, I request our chairman, sir, to share a few words of wisdom with us. Sir, please. Thank you, Dr. Deepika Bhandari. Deepika Minhas. Good afternoon, all. It is an occasion of immense pleasure and joy as our institute, Srimati Urmila Devi Ayurvedic College, Hoshiarpur, Punjab, conducts this wonderful event. We all know about the pandemic striking the globe and closing possibly everything. But while everything else was shut, education seemed to have taken up a whole new life via the online medium. Technology enabled the growth of our online studies and prevented it from coming to a complete halt. Following the same suit, our principal, Dr. Meenakshi Nath, vice principal, Dr. Mridu Sharma, head coordinator, Dr. Deepika Bhandari, faculty members, Dr. Deepika Minhas, Dr. Ajay Minhas, Dr. Vandana, Dr. Anupama, and other faculty members and non-teaching staff have provided an excellent example of teamwork and leadership as they constructed the framework for this series online lectures. Around 420 delegates from various states in India and abroad
have joined us in this initiative. I would take the opportunity to thank all the speakers who have agreed to become an essential part of the project. I wish this series of lectures of Ayush Vibhodhani garner a lot of success and hope to conduct more of these in future. Thank you all. Thank you, sir. Thank you for your blessings. Now comes the backbone of our institution, Dr. Meenakshi Nath, who works for the betterment of any project and always toil until the job is done. You have always been the guiding light for all of us. Kindly enlighten your thoughts and please welcome our guest of honor. Ma'am, please. Deepika, thanks for those words of appreciation. Thank you very much. A very warm and cheerful afternoon to all the wonderful people who have joined in today. It is undoubtedly a very propitious day for our institution as we begin our series of Ayush Vibhodhani. So, seeking the blessings of Lord Dhanvantri, I welcome you all wholeheartedly to this amazing set of lectures that we have organized with the help of super eminent and learned scholars who are one of the best at what they do. This would not have been possible without these people. Speaking of people who made this event possible, I would like to thank our chairman sir and the management who always have backed our ideas and encouraged us each and every time. A big thanks to our vice principal Dr. Midu Sharma, head coordinator Dr. Deepika Bhandari, and the committee made for the event, and the whole teaching staff and non-teaching staff for their hard work. Next, I feel utmost privilege in introducing the man who is an inspiration one and all. It is indeed a blessing to have Dr. Vijay Chaudhary, Principal and Dean at Rajiv Gandhi Government Postgraduate Ayurvedic Institute with us. Sir has completed his UG from the said college in 1994, MD from Gujarat Ayurveda University, Jamnagar in 1997, PhD from Rajasthan Ayurvedic University, Jodhpur, and PGDHM from National Institute of Health and Family Welfare, Munirka, New Delhi in 2015. After completion of his post-graduation, he joined his mother institute in the year 2000 as a faculty in postgraduate department of Eye Chikitsa, until the last year when he took charge as the principal. His fascinating journey from being the most hardworking, intelligent, and dedicated student in his college to leading and guiding the same institution towards glory cannot be overlooked. And even till date, he continues to inspire us all each time and every day. He was honored Ayurveda Bhushan in 2011 by International Academy of Ayurveda Physicians for his outstanding performance in the development of Ayurveda. He was also awarded with gold medal for standing first in BAMS examination in HPU Shimla in 1993. He has been a wonderful thesis guide and co-guide of a multitude of PG scholars. He is a true epitome of a teacher. Sir has presented more than 100 presentations at various national, international seminars, CMEs, and also ROTPs. His work includes more than 20 international and national publications. Nothing said about him is enough to justify his passion and dedication for everything he has done. Not only is he an extraordinary professional, but also an amazing human being, a caring father, a beloved husband, and an adorable son. People like him are a rare find and a blessing to all his acquaintances. We are truly fortunate enough to have you, sir, today with us as you spare your time to enlighten us with your words. Over to you, sir. Thank you, Dr. Meenakshi. Thank you for giving nice introduction. We feel privileged to have our alumni like you, who are always praising their teachers. So, respected Ramadhi, are you audible, Dr. Meenakshi? Yes,
Respected engineer Amardeep Singh Walia ji, chairman of Srimati Urmila Devi Ayurvedic College, Dr. Meenakshi Nath, the principal of this college, Dr. Mridu Sharma, vice principal, Dr. Sonia Sharma, the keynote speaker of today's session, Dr. Deepika Minhas, coordinator of this webinar series. First of all, at the outset, I'd like to congratulate Dr. Meenakshi Nath and the entire team for organizing this webinar series, Ayush, both on various topics. Actually, organizing such a big event where organizing series of lectures and where so many people throughout the country as well as abroad are involved. So this organization of such a big program itself is an step. So the entire team deserve a big applause for this dynamic effort. The topic selected for the present talk, today's talk, that is role diet in skin disorders, is a very relevant topic. We all know that the skin disorders are rising steeply. The incidence is rising steeply in our society. In our country, as well as internationally, the incidence is rising steeply. It's a basically multifactorial issue. Various reasons are responsible for this steep rise in incidence of skin disorder, like diet, lifestyle, as well as environmental factors. Environmental factors are again very important. And actually, sometimes I do feel, because this pollution is definitely, we are blessed to have such type of environment around us. So environment is playing vital role in the manifestation, the reflection in a many way to influence the incidence or prevalence of skin disorders. Apart from this, diet and lifestyle are also very important. The diet, in fact, is very, very, very important. If we really talk of definitely modern medicine has got many potent drugs in their armamentarium which are capable of managing various skin. But definitely these drugs are by and large are steroids, and the steroids and sometimes the antifungal drugs which are used by modern fraternity to manage such conditions are having potential untoward effects. They do have their own limitations. Definitely there is a good enough space for Ayurveda to manage such conditions, and personally I do believe that Ayurveda has got a potential to manage such skin disorders in a very efficient manner. We do have many herbs in our armamentarium which are very useful. There is a long list of herbs, maybe guruchi, maybe vaguchi, maybe amla, maybe many more drugs, khadir, many more drugs are there with us which are very safe. Not only herbal drugs, but we do have mineral drugs also in our armamentarium which are very useful, but because of fear of toxicity and other reasons, nowadays we are not using mineral drugs as a first hand therapy. But if mineral drugs are prepared following GMP guidelines and following the Shastrok Vidhi, they are also very useful, like Rasmanikya and many other drugs. They can be used efficiently in managing various skin disorders. But definitely drugs cannot be the answer, whether it is Ayurvedic drug or modern drug. As I said, that environment, lifestyle and diet, they are very important. Today, because we are talking about diet, so the role of diet can never be underestimated in management of skin disorders. Hamesha Ayurveda mein kaha gaya hai, jaisa khaoge ann, waisa banega man. Diet is very, very, very important. The concept of Ashti, the Arvishesh Ayatan, has been emphasized in Ayurveda. Diet is influencing our doshik balance, our dhatu, samya, avastha, and everything is, based on our diet. So diet definitely can play a very vital role. So if we'll be in a position to give appropriate diet to the patients, and if desired, drugs can be added, so we can manage definitely efficiently these skin disorders from through
Ayurveda drugs also, or from Ayurveda, you know, principle, on the basis of Ayurveda principles of management also. So I definitely wish that Dr. Sonia Sharma, who is a faculty of this college, will definitely throw a light, detailed light on this issue, and will let the entire house know about various aspects related to diet, how diet can help us in, you know, curing various skin disorders. So Dr. Sonia is a very, you know, dynamic faculty of this institute. Definitely she will help us the entire house in this way. Once again, not taking much of your time, once again I will like to congratulate Dr. Meenakshi Sinha and the entire team and the management of Urmila Devi College for envisaging such a big event and organizing a series of webinars on various topics. So thank you, Dr. Meenakshi. Yes, thank you. Thank you for giving me opportunity to be the part of this program. Thanks from our side, sir, that you spared your valuable time for us. Thank you so much, sir. Thank you so much. Thank you, sir. Listening to you is the biggest stimulus. You are such an encouraging and positive personality. Your presence has boosted our confidence. Thank you, sir. Thanks a lot. Now, I would like to invite the most commendable person of this college, our Vice Principal, Dr. Mridu Sharma, who is the brain behind this webinar series. Over to you, ma'am. Good afternoon, everyone. Welcome, sir. Myself, Dr. Mridu Sharma, Associate Professor in Panchkarma. Firstly, I would like to welcome you all and my sincere thanks to our respected Chairman, Sir, Engineer Amarjeet Singh Walia, and Professor Dr. Vijay Chaudhary, Principal cum Dean, Rajiv Gandhi Government Ayurvedic College, Paprola, for embracing this event with your dignified presence. Thank you, sir. Ayush Vibhodhini is a 42-day series by 42 different speakers. It is divided into three sections with three lectures in each department. We have received an overwhelming response so far, as this event was planned and executed in a short span of time. So, firstly, we are extremely thankful to all the speakers who cordially accepted our invitation on such a short notice. I would take this platform as an opportunity to thank my principal, Dr. Meenakshi Nath, and my colleagues who have worked so hard as a team led by Dr. Deepika Bhandari. We have UG students, PG students, faculty members, and practitioners as our delegates in this series. So I just want to assure you that this series will be beneficial to one and all. All the lectures will be beneficial to all the wings of the Ayurveda. Now, without taking much time, I would like to welcome Dr. Sonia Sharma as our first eminent speaker of the series Ayush Vibhodhini. Thank you, ma'am, for your valuable time. We are obliged by your presence. Thank you very much, ma'am. Thank you, Mridu ma'am, for acknowledgement of yours. Without further ado, now I would like to introduce our speaker of the day, Dr. Sonia Sharma. Ma'am is currently working as lecturer in PG Department of Basic Principles in Rajiv Gandhi Government PG Ayurvedic College, Paprola. Ma'am has 8 years of UG teaching experience and 5.5 years of PG teaching experience. To say a lot with few words, she is epitome of knowledge. Thank you, ma'am, for sparing your valuable time. Please, ma'am, share your views with us. Over to you, ma'am. Thank you so much, ma'am. Thank you so much. Respected Walia, sir, chairman of the institute. Principal Dr. Meenakshi ma'am, respected Dr. Bindu Sharma ma'am, Vice Principal of the Institute, and coordinator Dr. Deepika Minharji, and our worthy respected Principal Sir Professor Vijay Chaudhary ji, Principal cum Dean of our college. First of all, I would like to thank you to all of you for providing me this opportunity, for giving me this opportunity. And secondly, I would like to wish you a great success ahead for this long journey. I wish you a great successful journey. And today, now I am going to start my topic, role of diet in skin disorders. During my
practice while I am in OPD, most of my patients ask what should we eat while in any kind of disease. So this type of question, इस तरह क्वेश्चन मुझे कई बार सोचने को मजबूर करता है क्या जो है सच में इतनी इम्पोर्टेंट है कि हम सभी लोग यहाँ पर पेशेंट्स आकर पूछते हैं कि ऑल्दो थ्योरेटिकली हमने पढ़ा है, आयुर्वेद में भी पढ़ा है, मॉडर्न में भी हम पढ़ते आए हैं कि डाइट का हर जगह रोल है, इवन कि जैसे हम अष्टांग में ही पढ़ाते हैं त्रयोपस्तम आहार निद्रा ब्रह्मचर्य, तो डेफिनेटली इट हैज एन इम्पोर्टेंस. लेकिन प्रैक्टिकली मैंने फील किया जब ओपीडी में पेशेंट्स भी पूछते हैं कि हम इस तरह की डिजीज किस तरह की डिजीज में किस तरह का खाना चाहिए, तो दैट थिंग मोटिवेट्स मी टू थिंक ओवर दिस इशू रोल ऑफ डाइट इन स्किन डिसऑर्डर. और आज मैं आप सभी के साथ वही शेयर करूंगी कि क्या रोल है डाइट का स्किन डिसऑर्डर्स में. तो आई हैव डिवाइडेड माई लेक्चर इन टू फोर सेक्शंस. फर्स्ट सेक्शन इज कंसर्न विद आयुर्वेदिक प्रिंसिपल्स इन हेल्दी स्टेट, डाइट कैसी होनी चाहिए ड्यूरिंग हेल्दी स्टेट और हाउ इट हेल्प्स इन हाउ इट हेल्प्स इन मेंटेनिंग द हेल्थ ऑफ आवर स्किन. ओके, नेक्स्ट इन द पैथोलॉजी जब हम पुष्ट निदान करते हैं तो वहाँ पर कितना बड़ा रोल डाइट का बताया गया है. नेक्स्ट इन मॉडर्न एस्पेक्ट वहाँ पर एक हेल्दी स्किन के लिए क्या क्या न्यूट्रिएंट्स रिक्वायर्ड हैं, किस तरह वो रिक्वायर्ड हैं और किस वे में. जैसे प्रेजेंटली हम बहुत तरह का जो हमारा डाइट टेकिंग स्टाइल है बहुत फॉल्टी हो चुका है. इवन हम हेल्दी भी ले रहे होते हैं लेकिन अगर उसको हम मिक्सअप कर दें, टाइमली अनटाइमली उसको लेते रहें, तो उनकी गुड क्वालिटीज जो है हमेशा और दब जाती हैं जो हमारी तरीके हैं उसको इन लेने के. नेक्स्ट लास्ट में जो कुछ डिजीजेज हैं जहाँ पर स्पेशली सच में ही डाइट एक बहुत ही बड़ा रोल प्ले करती है उसके कॉजेशन में, उसके प्रोग्नोसिस में, और लेटर ऑन अगर उसको हम कंट्रोल करना हो तो अगर हम कुछ डाइट रिस्ट्रिक्शंस करें तो जो हमारी ट्रीटमेंट चल रही होती है उसको वो कॉम्प्लीमेंट करता है. तो लेट्स स्टार्ट विद द आयुर्वेदिक पॉइंट ऑफ व्यू रिगार्डिंग आहार. मैम एम आई ऑडिबल, क्या मैं सुनाई दे रही हूँ प्रॉपरली सबको, सिग्नल में कोई दिक्कत तो नहीं है? Yes, हाँ जी मैम. Yes, ma'am, you are. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आयुर्वेद में आहार के लिए कितना बड़ा रोल बताया, आहार का क्या रोल बताया गया है हमारी हेल्दी लाइफस्टाइल में, तो उसके लिए मैं बताऊंगी. इसके नंबर ऑफ चैप्टर्स डेडिकेटेड सूत्र स्थान में अगर आप देखें तो स्टार्टिंग से शुरू हो जाते हैं. मातृष्टीय फिफ्थ चैप्टर है, तस्य आशीतीय ऋतुचर्या में आहार विहार हमेशा आहार विहार से ही रिलेटेड है. लेटर ऑन अगर हम इंद्रियोपक्रमीय अध्याय देखते हैं तो वहाँ पर सद्वित ऑल्दो रिलेटेड टू इंद्रिय है लेकिन उसके बाद जब सद्वित बताया तो भोजन रिलेटेड सद्वित अलग से बताया है. ठीक है, उसके बाद अंतानाध्याय है, विमानाध्याय में अलग से उसकी इम्पोर्टेंस बताई है, इम्पोर्टेंस की हाउ शुड वी टेक मील अष्टविध आहार आयतन जिसमें नेचर ऑफ द डाइट से लेके जो उसकी किस तरह उसका कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होने चाहिए, क्या क्या उसमें होना चाहिए, उसका टेम्परेचर क्या होना चाहिए जब हम उससे ले रहे हैं, हमारा मन खुद का कैसा होना चाहिए हम जब ले रहे हैं उसको, तो कैसा हमारा उसको च्यूइंग, ये सारी चीजें उन्होंने बड़ी बारीकी से बताई हैं जो ये शो करती हैं कि डाइट इतना इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है कि अगर हम यही डाइट जो अगर हम प्रॉपरली लें, फर्स्ट ऑफ ऑल जो अमाउंट क्वालिटी ऑफ फूड हम ले रहे हैं वो अमाउंट जो हम ले रहे हैं वो और तरीका जो हम ले रहे हैं ये सारा सूत्र स्थान में स्कैटर्ड वे में हर जगह हर चैप्टर्स में डिस्कस किया गया है. लेटर ऑन एंड में ये कंक्लूड कर दिया है कि यही आहार जो है प्राणियों के बल वर्ण वीर्य और ऊर्ज का आधार है. ठीक है, और जब ये सब नियम वाइज बता दिया उसके बाद जब उन्होंने अष्टविध सार की जैसे परीक्षा में बात की है, सात परीक्षा दशविध परीक्षा में आता है, वहां पर पहला जो हमारा सार आता है वो त्वक सार आता है. यानी कि ऑल्दो
इट शुड बी रसार, लेकिन इन्हें त्वकसार बताया है यहाँ पर. व्हाट आई फील, ऐसा बताने का तरीका ये है कि रस बेसिकली हम क्या मानते हैं, ब्लड का जो प्लाज्मा वाला पोर्शन जो न्यूट्रिशन लेकर चल रहा है, पूरी बॉडी में सर्कुलेट कर रहा है, ठीक है, ये जो पिक्चर है प्लाज्मा की, जो प्लाज्मा में कॉन्स्टेंट है, ये एक्सप्रेस करते हैं खुद को हमारी स्किन में. प्लाज्मा अगर लैक ऑफ न्यूट्रिशन है तो हमारी स्किन में सबसे पहले नजर आएगा, बाकी जगह फिर कम नजर आएगा, लेकिन हमारी स्किन सबसे पहले शो करेगी कि हम लैक ऑफ न्यूट्रिशन के कंडीशन में जा रहे हैं. वी आर गेटिंग डेफिशिएंट इन सम ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और मल्टीविटामिन्स मिनरल्स और कुछ ना कुछ मतलब लैक कर रहा है, जो हमारी त्वकसारता पर अपना असर डालेगा, ठीक है. तो जब त्वकसारता के अगर हम फीचर्स देखें तो क्या बताया उन्होंने, स्निग्ध लक्षण, मृदु होना चाहिए, सूक्ष्म होना चाहिए, लस्ट्रेस होना चाहिए, तो ये सारे फीचर एक ऐसी हेल्दी स्किन का पिक्चर इन्होंने डिस्क्राइब किया है त्वकसारता में, जो खुद शो करती है कि जो पर्टिकुलर पर्सन है वो डाइट प्रॉपर ले रहा है. ओके, ठीक है, डाइट के अदर देन भी फैक्टर होते हैं, इंटरनल फैक्टर भी होते हैं, डाइजेशन एब्जॉर्प्शन कैसी हो रही है, फिर उसका मेटाबॉलिज्म कैसा हो रहा है, फिर वो स्किन में एक्सप्रेस होता है, लेकिन एक फैक्टर तो है जो त्वकसारता बताती है कि हम डिफिशियंट रह रहे हैं, और फिर वर्कअप किया जा सकता है कि क्यों डिफिशियंट रह रहे हैं, ठीक है. तो नो डाउट आयुर्वेद में हेल्दी रहने के लिए आहार का इम्पोर्टेंस बहुत अच्छे से बताया, और स्पेशली त्वचा पर उसका कैसे इफेक्ट पड़ता है वो त्वकसारता से उन्होंने बताया. एंड अगर हम व्याधि डिजीज पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो चैप्टर जो चरक निदान 5 में और चरक चिकित्सा 7 में बताया गया है, उसमें अगर हम देखें तो वहां पर वर्ड निदान में बहुत सारी चीजें एक्सप्लेन की हैं. पहला रहता है हमारा मिथ्या आहार. मिथ्या आहार में एक ये वेग टर्म है, लेकिन अगर इसको स्पेसिफिकली देखें तो पहला उन्होंने क्रम विपरीत करके एक वर्ड आया है श्लोक. मैं श्लोक की तरफ भी नहीं जाऊंगी, जो उसमें से मुझे एक्सक्लूसिव वर्ड लगे रिगार्डिंग डाइट वही एक्सप्लेन करूंगी. अक्रम विपरीत यानी कि शीत वीर आहार का सहसा त्याग करते हुए उष्ण का उपयोग करते करना शुरू कर देना. उष्ण ग्रहण कर रहे थे और सहसा शीत का ग्रहण करना शुरू कर देना. इस तरह का अगर हम अपने नॉर्मल रूटीन में चीजों को करें, या फिर संतर्पण वाली डाइट लेते हुए एकदम अपतर्पण पर शिफ्ट हो जाना, या अपतर्पण वाली डाइट लेते हुए एकदम संतर्पण पर शिफ्ट हो जाना, हम करते तो अनोइंगली हैं लेकिन होती हैं, अक्सर होती है. स्पेशली नाउ डेज हम हार्डली बॉदर करते हैं कि हम क्या खा रहे हैं. अभी कोविड के चलते थोड़ा फिर अलर्ट हुए हैं, लेकिन उससे पहले तक तो हम बिल्कुल भी कोई बॉदर नहीं कर रहे थे कि हम क्या खा रहे हैं, किस तरह से, किस वे में खा रहे हैं, कुछ भी नहीं. चलते चलते ही ब्रेकफास्ट हमारा गाड़ी में ही हो रहा है, कोई टाइम नहीं दे रहे हैं हम. जैसे तनमना भंजीत करके एक शब्द आया कि जब भी खाओ तो मन से खाओ, जो भी खाओ ध्यान रखो कि आप क्या खा रहे हो. तो वो सारे फैक्टर्स तो भूल जाओ, लेकिन प्रॉपरली टाइम भी नहीं देते हैं. तो ये क्रम विपरीत का एक निदान बताया, चरक निदान 5 में. उसके साथ एक डेयरी, जैसे डेयरी प्रोडक्ट्स लाइक दूध के साथ डिफरेंट नॉन वेज इनकी डाइजेशन के दौरान कई बार कोई कॉम्प्लेक्स, क्योंकि दोनों के प्रोटीन अलग अलग हैं, मीट के भी या फिर फिश के भी और दूध के भी, तो दोनों के प्रोटीन एक तो टाइम डिफरेंट लेते हैं डाइजेशन के लिए,
मिल्क का जितना इजी प्रोटीन है डाइजेस्ट करने के लिए, उतना उसका एज कम्पेयर टू फिश एंड मीट उनके कॉम्प्लेक्स हैं। तो कई बार क्या होता है, किसी किसी पर्सन में वो एक एंटीजन का काम, ऐसे मॉलिक्यूल प्रोड्यूस होते हैं जो एंटीजन का काम करते हैं, दैट लीड्स टू ऑटोइम्यूनिटी इन पर्टिकुलर पर्सन। ठीक है, तो उस वे में ये थोड़ा सा एक कॉज एक्ट करता है स्किन डिसऑर्डर्स प्रोड्यूस करने में। और दूसरा, अगर हम चरक चिकित्सा 7 में देखें, जहाँ पर इन्होंने निर्दान बताया, तो शुरुआत ही विरोधी अनपान होती है। विरोधी अनपान, विरुद्ध आहार, आप सभी ने कल तक पढ़ा है, जो धातुओं के विपरीत, ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ मेल, ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ डाइट जो धातुओं के पर्सनल पर्सन के धातुओं के ऑपोजिट हो, जिसमें इन्होंने डिफरेंट चार के डिफरेंट 18 टाइप्स के कॉम्बिनेशन बताए हैं जो प्रॉब्लम कर सकते हैं, हमारी धातुओं के प्रति काम करते हैं, उनको बढ़ाने की बजाय एक पैथोलॉजी जैसी क्रिएट करते हैं। तो विरोधी अनपान, ये उन्होंने एक रीजन माना है स्किन डिसऑर्डर का। दूसरा अजीर्ण, और ये यहाँ पर इंडाइजेशन ना लेती, यहाँ पर अपक अंत लिया है, जो चटपानी है कमेंटेटर ने, उन्होंने कहा कि अपक अन्न यानी कि आधा पका आधा कचरा, ऐसा अनाज सेवन करने पर, जो कि हमारे प्रेजेंट डे जितने भी जंक फूड है उसमें है ये, क्योंकि बड़ा होता है वो, और कोल्ड ड्रिंक वगैरह ट्रेंडी लगते हैं, अच्छा लगता है कि हम भी मॉडर्न वो कर रहे हैं, लेकिन हमारे इलेक्ट्रॉन की उसका इफेक्ट है हमारे डिफरेंट सिस्टम्स पर देखने को मिलता है। ठीक है, इसके अलावा उन्होंने अगेन डेयरी को भी साथ में लिया है और कहा है कि इसके साथ नवीन अन्न मत्स्य इनका सेवन नहीं करना है। तो ये मोस्ट प्रोबेबल रीजन मुझे वही लगता है कि कुछ ऐसे कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल ड्यूरिंग डाइजेशन बनते हैं जो ऑटो इम्यूनिटी कॉज करते हैं। तो इसीलिए शायद जैसे सोरेसिस में पंचकर्म जो है इतना अच्छा काम करता है, क्योंकि वो उन मॉलिक्यूल्स को वहाँ से फ्लश आउट करता है और पेशेंट को कुछ टाइम के लिए आराम देता है। ठीक है, तो अगर हम इन सारी पैथोलॉजी को देखें, जो ऑल्दो चरक में ऐसा नहीं है जितनी वास्ट आज डर्मेटोलॉजी मॉडर्न में डिफाइन की गई है उतना तो नहीं है, लेकिन फिर भी जो 7 महाकोष्ठ और 11 क्षुद्र कोष्ठ और डिफरेंट क्षुद्र रोग सुश्रुत और वाग्भट आचार्य वाग्भट ने बताए हैं, उनको अगर हम कंपाइल करके देखें तो जो ये निदान बताए हैं कॉमनली ही बताए हैं सबके लिए, और उसमें डाइट का एक मेजर रोल बताया है, डाइट का और वे ऑफ टेकिंग दैट डाइट, ये मेजर रोल बताया है स्किन डिसऑर्डर्स को कॉज करने में। और रीजन आपको एक जो मैं बताया, मोस्ट प्रोबेबल रीजन प्रेजेंट फिजियोलॉजी के हिसाब से इसका ये हो सकता है। ठीक है, तो इस तरह से आयुर्वेद का कंसेप्ट रिगार्डिंग स्किन डिसऑर्डर्स एंड डाइट हम ये मान सकते हैं। नेक्स्ट मैं अगर मॉडर्न की तरफ देखूं कि मॉडर्न में हम जो प्रेजेंट हमारी जो नॉलेज है वो डाइट से रिगार्डिंग क्या हो सकती है, तो उसको भी अगेन हेल्दी स्किन रखने के लिए हम क्या क्या चीज़ों को हमारी डाइट में होना चाहिए, और लेटर ऑन कुछ सेकेंड पार्ट यानी कि डिजीज में डिजीज स्पेसिफिक हमें कौन सी डाइट, ऐसा नहीं है कि सारी की सारी ही डाइट जो है वो सारी के सारी स्किन डिसऑर्डर्स प्रोड्यूस करें, कुछ एक डिजीज में इसका मेजर रोल है। ठीक है, तो पहले हेल्दी डाइट को लेंगे, और एक और हेल्दी डाइट को बताने से पहले मैं एक और बात आपको क्लियर करना चाहूँगी कि जो प्रेजेंट रिसर्चेज हैं वो ये शो करती हैं कि होता क्या है कि हम एक इंफॉर्मेशन लेकर चलते हैं कि ठीक है मल्टी विटामिन मल्टी मिनरल्स या डिफरेंट जो विटामिन ई और ए और के ये सब अच्छे होते हैं स्किन के लिए, हम क्या करते हैं उसको लेना शुरू कर देते हैं, सप्लीमेंट्स लेना शुरू कर देते हैं रादर देन होल डाइट, विच इज रॉन्ग प्रैक्टिस, ये गलत है। हमें डाइट जो हमें सप्लीमेंट्स की बजाय हमें डाइट पर फोकस करना चाहिए और वे ऑफ टेकिंग डाइट पर फोकस करना चाहिए, ना कि सप्लीमेंट्स पर, क्योंकि रिसर्च शो करती है कि सप्लीमेंट्स जो है वो सिर्फ डिजीज कंडीशन में, अगर स्पेसिफिकली कोई स्किन डिसऑर्डर हुआ और उसको पर्टिकुलर कोई
माइक्रोन्यूट्रिएंट चाहिए तो उसका सप्लीमेंट स्किन डिजीज ना करे, लेकिन हेल्दी रखने में और डिजीज की प्रिवेंशन में होलसम डाइट हेल्प करेगी उसके। जो अगर उसको आपको वो फिश में वो चीज मिल रही है तो वो फिश सप्लीमेंट लेने के बजाय फिश को कंज्यूम किया जाए। अगर वो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और फ्रेश फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में वो चीज़ मिल रही है तो सप्लीमेंट्स लेने के बजाय हमें नेचर की, नेचर द्वारा जो हमारे एक ब्लेसिंग है उसको यूज करना चाहिए, ना कि हमें आर्टिफिशियली जो एक केमिकल एक्सट्रैक्ट किया है होल प्रोडक्ट से उसको लेकर। क्योंकि वो जो सप्लीमेंट्स हैं अगर हम उनको हेल्थ मतलब नॉर्मली डेली रूटीन पे लेना शुरू कर दें तो वो हार्मफुल इफेक्ट ज्यादा डालते हैं। ये तो वो खुद अपने आप में ही एक मतलब मैक्रोडोजिस में चले जाते हैं और लेटर ऑन डिफरेंट टॉक्सिक इफेक्ट्स जो है शरीर पर डालते हैं। दूसरा उन्हीं का अगर हो सकता है स्पोर्ट्स, क्योंकि वो हम एक्सट्रैक्ट ले रहे हैं तो वो अपने आप में एक एलर्जन भी साबित हो सकते हैं उस पर्टिकुलर पर्सन के लिए। तो ये जरूर ध्यान रखना है कि जो भी मैं यहाँ दिए नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी कि डिफरेंट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का क्या रोल है हेल्दी स्किन रखने के लिए, सो दैट स्किन डिजीज हो ही ना, तो उसमें हमें फिर सप्लीमेंट पर फोकस ना करते हुए जो मैं साथ साथ में सोर्सेज भी बताऊंगी कि इस सोर्स के थ्रू आपको डाइट में ये चीजें मिल सकती हैं। तो लेट्स स्टार्ट विद फर्स्ट ऑफ ऑल कि मैक्रो में तो प्रोटीन फैट्स और कार्बोहाइड्रेट्स आते हैं जो कि हम नॉर्मली ले ही रहे होते हैं, प्रॉपर मात्रा में ही ले रहे होते हैं। ये अलग बात है कि हमारा ज्यादातर पोर्शन जो है कार्बोहाइड्रेट रिच हो जाता है, हमारा हेल्दी प्रोटीन और हेल्दी फैटी एसिड्स जो है वो कम रह जाते हैं। तो ये ध्यान जरूर रखना है कि हमारा जैसे 15-20% अगर प्रोटीन है और 10-20% फैट्स है तो इतना ही, इससे कम नहीं होना चाहिए। इट कैन बी इंक्रीज लेकिन इससे कम नहीं होना चाहिए। और कार्बोहाइड्रेट अगर 50-60 के बीच में रहे तो बेटर है, बजाय इसके कि हम पूरा 100% ही कार्बोहाइड्रेट रिच कर दें। क्योंकि कार्बोहाइड्रेट्स आगे हम पढ़ेंगे कि कैसे हाइपरग्लाइसेमिक डाइट जो है वो स्किन डिसऑर्डर में उनको डेवलप होने में या उनके वर्सनिंग में कैसे हेल्प करती है। ओके, तो ये थे मैक्रो। टुडेज लेक्चर आई विल मेक माय स्ट्रेस ऑन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल विटामिन ए ई सी डी के एंड बी कॉम्प्लेक्स, और मिनरल्स में सबसे इम्पॉर्टेंट जिंक, सेलेनियम, कॉपर, ये तीनों मिनरल्स बहुत ज़रूरी हैं हमारी सेल की स्टेबिलिटी के लिए, उनकी हीलिंग के लिए और लेटर ऑन स्किन की हेल्थ के लिए। और इसके अलावा अदर्स में जैसे अल्फा लिपोइक एसिड है, हाइलुरोनिक एसिड है, एसेंशियल फैटी एसिड्स हैं, ये एक रोल प्ले करते हैं, ऑल्दो कम रोल प्ले करते हैं लेकिन इसेंशियल रोल प्ले करते हैं स्किन की हेल्थ के लिए। तो और इन सारी चीज़ों के साथ एक मेजर रोल रहता है प्लेटी ऑफ फ्लूइड्स लिक्विड, इस लिक्विड में मैं आई विल एक्सक्लूड कोल्ड ड्रिंक्स एंड अदर बेवरेजेस, इवन की टी एंड कॉफी टू, इट शुड इन और सिंपल वाटर, वो भी बहुत अच्छा काम करेगा इसमें हेल्दी स्किन को मेंटेन करने में। तो पहली अगर हम बात करें विटामिन सी की, विटामिन सी पोटेंट एंटीऑक्सीडेंट है जो फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करता है। अभी फ्री रेडिकल्स कहाँ से आते हैं? फ्री रेडिकल्स मोस्टली सन डैमेज से या फिर शरीर में ही कोई ऐसी कार्सिनोजेनिक एक्टिविटी चल रही हो या फिर शरीर ऑलरेडी स्ट्रेस में हो तो उनको ये न्यूट्रलाइज करने का काम करता है। और ये कई तरह के जैसे कोलेजन प्रोडक्शन है उसमें काम करता है। और जब ये दो तरह से काम कर रहा है, नंबर वन कोलेजन प्रोडक्शन करके रिपेयरिंग का काम कर रहा है, दूसरा ये जो फ्री रेडिकल से न्यूट्रलाइज करके जो डैमेज पहुंचना था एग्जिस्टिंग जो हमारे बॉडी के एक्चुअली एग्जिस्टिंग कोलेजन और इलास्टिक फाइबर्स थे उनको भी डैमेज से ये बचाता है। तो एक तरह से ये
एंटी एजिंग विटामिन भी है और दूसरा डिजीज अगर मैं कहूंगी तो एक्ने में, एक्ने अटैक्स में, एक्ने की हीलिंग में बहुत अच्छा काम करता है। और अगर हम इसके एक्ने के अलावा हम इसको अगर हाइपर पिगमेंटेशन में दें वहां पर बहुत अच्छा रोल प्ले करता है ये। इसके सोर्सेज आप सभी परिचित ही होंगे, सिट्रस फ्रूट्स लाइक लेमन, ऑरेंजेस, बेरीज, ये फ्रूट्स के रूप में ग्रेप फ्रूट, और दूसरा वेजिटेबल में ब्रोकली और कॉलीफ्लावर। तो आप इजीली इसको अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप इन सबको एज ए सोर्स कंज्यूम करें तो उसके आस पास यानी कि आधा घंटा पहले आधा घंटा बाद में कोई भी दूर वाली चीज नहीं लेनी है, डेयर प्रोडक्ट कोई नहीं देना। अगेन वही बात है कि कई बार हम हेल्दी डाइट भी ले रहे होते हैं लेकिन हम कॉम्बिनेशन नहीं देख पाते कि हम डाइट के साथ कौन सा कॉम्बिनेशन ले रहे हैं। अगर डाइट के साथ हम हेल्दी डाइट का कॉम्बिनेशन गलत कर दें, जैसे कि रोरी एंड पान में पीछे हम पढ़ कर आए हैं, तो वो चीज ना विटामिन सी के यूजफुल फैट बॉडी में दे पाएगी ना ही जो डेयरी कंज्यूम हम कर रहे हैं उसके लिए। रोल ऑफ विटामिन सी। नेक्स्ट इज विटामिन ए, लिपिड सॉल्युबल एंटीऑक्सीडेंट। ये बड़ा कॉमनली यूज किया जाता है, मैंने कई जगह लोकली यूज करते ही देखा है इसको कि लोकली स्किन पर हम लगाने को यूज करते हैं इसके लिए, पार्लर्स में इसको यूज किया जाता है। अदर आई एम नॉट श्योर अबाउट इट सुपरफिशियल यूज, लेकिन इंटरनल इसका सच में अच्छा रोल है। एंटीऑक्सीडेंट है, डेफिनेटली हेल्प्स इन न्यूट्रलाइजिंग द फ्री रेडिकल एंड दस प्रिवेंटिंग द डैमेज टू कोलेजन एंड इलास्टिन फाइबर्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर स्किन स्ट्रक्चर, इट्स फ्लेक्सिबिलिटी, इट्स सप्पलनेस। ओके, तो ये वहाँ पर काम करेगा ही करेगा। साथ में ये कई तरह के कार्सिनोमा को प्रिवेंट करने में भी हेल्प करता है। और दूसरा अगेन एंटी एजिंग विटामिन तो है ही, लाइक विटामिन सी। और इसका सोर्स आपको नट्स, ड्राई फ्रूट, सीड्स और वेजिटेबल ऑयल्स में इजीली अवेलेबल है। अगेन इसका हम जैसे सप्लीमेंट्स तो डिजीज में ही यूजफुल रहेंगी इसकी, लेकिन अगर हेल्दी स्किन को पहले जैसा हेल्दी ही रखना है तो कोशिश रहनी चाहिए हमारी कि हम इसको नट्स से, सीड से, स्पाइनक से या वेजिटेबल ऑयल से ही इसको लें, क्योंकि अगर हम इसको ज्यादा यूज करते हैं तो ये हेमरेजेस, किचन ब्लीडिंग, हेमरेजेस बॉडी में ये कॉज कर सकता है, इसका इफेक्ट रहता है, हेमरेजिक इफेक्ट रहता है बॉडी में। नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट विटामिन है विटामिन ए, स्किन टिश्यू रिजनरेशन में हेल्प करता है। अगर ये डेफिशिएंट रहता है, बॉडी में डेफिशिएंसी रहती है इसकी, तो ये स्किन को ड्राई, रफ, पेन कराता है, हाइपरकेराटोटिक कर देता है स्किन को। तो इसको ऑब्वियसली इजीली अवेलेबल है हमारे फ्रूट्स में, वेजिटेबल्स में, डिफरेंट घी हो गए हमारे उनमें अवेलेबल है, तो इसको भी इजीली लिया जा सकता है। बेसिकली जहाँ पर फ्रूट्स और वेजिटेबल्स से मिलता है वहाँ पर बीटा कैरोटीन की फॉर्म में मिलता है, जिसको हमारी बॉडी में से विटामिन ए में कन्वर्ट किया जाता है। तो ये भी इजीली अवेलेबल हमारी डाइट में है। नेक्स्ट विटामिन के, ऑल्दो ये इसका रोल तो बिल्कुल डिफरेंट है, बाकी ए सी ई की तरह इतना हेल्पफुल नहीं है, लेकिन स्टिल इट हेल्प्स इन डार्क सर्कल्स अराउंड आईज। अगेन सप्लीमेंट्स ना लेकर इसका डाइट में इसको लेना चाहिए। नेक्स्ट विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, मोस्ट इम्पोर्टेंट विटामिन है ये, और इसमें भी खासकर तीन विटामिन बी थ्री, बी फाइव एंड बी सेवन। B7 को हम बायोटिन भी कहते हैं, डिफरेंट स्किन सप्लीमेंट्स में बड़ा बोल्ड सा लिखा होता है कि बायोटिन रिच। इसका एक्चुअली क्या है, फाउंडेशन है खासकर हमारे स्किन सेल्स का, नेल्स का और हेयर का। ठीक है, तो जब ये हमारे स्किन सेल्स को बनाने मेंटेनेंस में हेल्प करता है, डेफिनेटली इसकी कमी जो है वो उनको डैमेज करेगी और उनकी फिर ओवरऑल जब हेल्थ स्किन की दिखेगी तो फिर वो अनहेल्दी दिखेगी। नेक्स्ट इसकी डेफिशिएंसी में क्या होता है, स्किन इन्फ्लेमेशन होती है, इचिंग होती है और पीलिंग होती है। तो वन शुडंट बी डेफिशिएंट इन दिस टाइप ऑफ प्रोटीन बिकॉज इट इज इजीली अवेलेबल इन बनानास, एग्स, राइस।
इनको रेगुलरली कंज्यूम करें तो आप विटामिन B7 डेफिशिएंट कभी नहीं होंगे. नेक्स्ट है नाइसिन, विटामिन B3. ये भी स्किन की मॉइस्चराइजेशन में हेल्प करता है, एंटी इंफ्लेमेटरी है और ये भी बायोटिन की तरह इजीली अवेलेबल है. फिश, मिल्क, लीफी वेजिटेबल, सीरियल. और वही मैं कह रही हूँ जैसे हम ये चीज़ें कॉमनली कंज्यूम करते हैं लेकिन कई बार हम डेफिशिएंट होना शुरू कर देते हैं तो वहाँ पर हमारा अगेन आई स्ट्रेस ऑन द पॉइंट दैट वेयर ऑफ ईटिंग दीज थिंग एंड हाउ वी आर ईटिंग इन विच कॉम्बिनेशन वी आर ईटिंग इट. That is most important thing. Next, important है विटामिन B5 पेंटोक्रिनिक एसिड. डैमेज स्किन और ड्राई स्किन को ये प्रोटेक्ट करता है, उसको ये हील करने में हेल्प करता है. और अगेन मिल्क, ईस्ट, लीवर, किडनी, सीड्स, ब्रोकली, लीवर किडनी ये नॉन वेज के ही हैं और सीड्स ब्रोकली इनमें भी इजिली अवेलेबल है जो कि वेजिटेरियन डाइट कंज्यूम करते हैं. इस तरह से हमारी जो विटामिन हैं स्पेशली B, E, A, K, और B कॉम्प्लेक्स हमारी डाइट में आपको इसमें सोर्सेज बताऊँ कैसे इजीली अवेलेबल है तो इन डाइट्स को कंज्यूम करके अगर हम हेल्दी स्किन को रखें तो डिसऑर्डर्स होने की तो संभावना बड़ी कम रह जाती है. और नेक्स्ट है मिनरल्स. मिनरल्स सेलेनियम जी, मिनरल्स है इनका तीनों का ही, सिलेनियम, कॉपर और जिंक, इन तीनों का ही जो हमारे ड्रॉप्स रिक्वायर करते हैं स्किन सेल्स के लिए, इलास्टिन और कोलेजन, उनको उनकी प्रोडक्शन में, उनकी मेंटेनेंस में ये हेल्प करते हैं. तो स्किन को सफल बनाने में इन तीनों का ही बहुत अहम रोल है. सिलेनियम जो है वेजिटेरियंस, नॉन वेजिटेरियंस के लिए सी फूड में मिलेगा और वेजिटेरियंस के लिए होल वीट में, नट्स में, गार्लिक में आसानी से मिलेगा और नॉन वेजिटेरियन के लिए सी फूड और एग्स में इजीली अवेलेबल रहेगा. नेक्स्ट कॉपर की बात करें तो ये इलास्टिन प्रोडक्शन के अलावा एक्ने ट्रीटमेंट पर और उनके नेल एक्ने ना हो उनके अपीयरेंस में बहुत अच्छा रोल प्ले करता है. अब देखिए जितनी मेरी सारी चीज़ें बता रही हूँ आपको कि कहाँ कहाँ ये प्रिवेंशन में हेल्प करता है वहाँ पर ये ट्रीटमेंट ऑनगोइंग ट्रीटमेंट के साथ हेल्पफुल रहेगा, अकेला नहीं. जैसे अगर आप सपोज एक्ने हैं तो उसको आप सिर्फ कॉपर एज ए सप्लीमेंट देना शुरू कर दें तो दैट डेफिनेटली वॉन्ट वर्क. इसमें ट्रीटमेंट के साथ जो अगर हम संशोधन कर्म करा कर संशमन चिकित्सा की चला रहे हैं तो वहाँ पर ऐसे सप्लीमेंट्स उसको कॉपर सप्लीमेंट्स प्रोवाइड कराए जा सकते हैं वहाँ पर ये एक्ने ट्रीटमेंट और उनकी प्रिवेंशन में हेल्प करेगा. सोर्स इसके कॉपर के रहेंगे पोल्ट्री, रेड मीट, ओस्टर. और अगर हम जिंक की बात करें, जिंक की इंपॉर्टेंस तो अभी आपने कोविड के टाइम पर ही देख ली होगी कैसे कितनी इम्यूनिटी को मेंटेन करने में ये हेल्प करता है. स्किन के लिए भी बहुत हेल्दी मिनरल है ये. इलास्टिन प्रोडक्शन, कोलेजन प्रोडक्शन इन दोनों में ही इसका रोल रहता है. और दूसरा रिपेयर ऑफ डैमेज टिश्यू, रिपेयरिंग में और दस हीलिंग द वाउंड, उसमें बहुत अच्छा रोल प्ले करता है. सन प्रोटेक्शन के लिए भी इम्पोर्टेंट है ये.
वेटिंग बंद करना पड़ेगी ना क्योंकि आधे हाइपर इंसुलिनेमिया करती है जिसके जो कि एंड्रोजेंस को इंक्रीज करने में हेल्प होती है और लेटर ऑन फिर वो डिफरेंट इंफ्लेमेशन बॉडी में कॉज करती है जो तो प्रोन होते हैं डिजीज के लिए पर्टिकुलर सीन के लिए उसके लिए फिर वो एक तरह से अनुक्षय का काम करती है. स्पाइसी हॉट जैसे स्पाइसी हॉट फूड है या कैफीन है ये एक्चुअल में तो नहीं हानिकारक होते लेकिन अगर कोई प्रूरोटिक पर्सन है जिसको इचिंग रहती है उनकी इचिंग को बढ़ा देती है ये चीज़ें. जैसे हम ओशन टिक्शन स्पेशली एक फिजिशियन डर्मेटोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर पी एन बहल इनके बुक है प्रैक्टिस ऑफ डर्मेटोलॉजी उसमें बहुत क्लियरली इंडिकेट किया है कि कैसे जो है ये हमारी राजसिक डाइट में आती स्पाइसी हॉट और कैफीन. तो ही हैज़ मेंशन्ड पर्सन अफेक्टेड फ्रॉम स्किन डिजीज शुड टेक सात्विक डाइट सो दैट जो डिजीज को तो शायद तभी प्रिवेंट कर सके पहले लेकिन अगर डिजीज होगी अगर ड्यूरिंग स्किन डिसऑर्डर जब अपने पूरे फल्मेटिव वे में है उस वक्त अगर हम अपनी डाइट सात्विक कर लेंगे तो ट्रीटमेंट बहुत अच्छा हेल्प करती है. ट्रीटमेंट बहुत सक्सेसफुल रहती है अगर ट्रीटमेंट को कॉम्प्लीमेंट किया जाए सिंपल लाइट डाइट से. तो ये जो बैड डाइट है वन शुड अवॉइड इट इन एनी काइंड ऑफ स्किन डिसऑर्डर. शुगर से मैं कह रही हूँ बिल्कुल नहीं अवॉइड करनी लेकिन कम ले लो. चॉकलेट्स फैटी फूड्स देखिए गुड डाइट में डार्क चॉकलेट है और यहाँ चॉकलेट है. चॉकलेट जो ये हमें कॉमनली मार्केट में मिलती है बिकॉज ये एक्चुअल में चॉकलेट नहीं शुगर बेस्ड चॉकलेट है. बेस्ड चॉकलेट होता है लेकिन इसमें शुगर बहुत ज़्यादा होती है इसलिए फिर हार्मफुल बैड डाइट में इंक्लूड की जाती है. एल्कोहल प्रोसेस्ड फूड. प्रोसेस्ड फूड जो है जिसमें हमारा कुकिंग फिर उसकी प्रिजर्वेशन उसमें प्रिजर्वेटिव मटीरियल डाले जाते हैं फिर उसकी टैनिंग की जाती है इन सारे प्रोसेस से गुजरते हुए आप तक आता है और अल्टीमेटली क्या होता है न्यूट्रिएंट्स की कमी रहती है खासकर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की और जिसमें ऐड ऑन ऐड किए हैं ताकि ये खराब ना हो तो उसके लिए जो प्रिजर्वेटिव हैं कलर एनहेंसर हैं टेस्ट एनहेंसर हैं वो एक किस्म से एलर्जन का काम करते हैं पेशेंट के लिए और या फिर हेल्दी पर्सन के लिए भी. इसके अलावा फास्ट फूड जो कि आजकल कोई भी व्यक्ति मुझे लगता फास्ट फूड के बिना एक दिन भी गुजारता होगा डेली का रहता ही है. हाइड्रोजनाइज ऑयल ये सारी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए और क्योंकि और एक्सेस सॉल्ट भी नहीं डाइट में रखना चाहिए बिकॉज वो वाटर टेंशन करता है डिफरेंट तरह की स्किन प्रॉब्लम्स को क्रिएट कर सकता है. लास्ट सेक्शन ऑफ माय लेक्चर इज डिजीज स्पेसिफिक डाइट. यहाँ पर मैं कुछ चार पाँच डिजीज बताऊँगी जिसमें सच में डाइट जो है मेजर रोल प्ले करती है. तो सबसे पहला एक
सिम्टम कॉमनली जो हर एक कोई पेशेंट मोस्टली सिम्टम से बहुत परेशान रहता है, प्रूराइटिस से. तो जैसे मैंने जिन डर्मेटोलॉजिस्ट की बात की, पी एन बहल जी की, इनकी बुक में सबसे पहली बात कही ये कि एक प्रूराइटिस को कम करने के लिए या किसी भी इची डर्मेटोसिस में जब हम डाइट की बात करें, पेशेंट हमें पूछ रहा है कि मुझे क्या नहीं खाना चाहिए, तो वन शुड रिकमेंड कि स्पाइसिस, हॉट कॉन्डिमेंट्स, नॉन वेजिटेरियन डाइट, टी, कॉफी, एल्कोहल. वन शुड अवॉइड ऑल दीज डाइट्स ड्यूरिंग द एक्यूट फेज ऑफ द डिजीज, स्पेशली फ्लोराइड के टाइप ऑफ डिजीज जिसमें कि इचिंग मेजर कंप्लेंट रहती है. बिकॉज ये सारा फूड जो है क्या करता है, सेंसेशन ऑफ फील बढ़ाता है, और जो कि अल्टीमेटली इचिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है, स्पेशली मतलब डिफरेंट डर्मेटोसिस कॉज करते हैं लेकिन स्पेशली प्रूरिटिक वन. नेक्स्ट एक मोस्ट कॉमन आता है हमारा एलर्जिक डर्मेटोसिस, जिसमें अर्टिकेरिया या एलर्जी टू डिफरेंट फूड स्टफ कारण रहता है उस पर्टिकुलर एलर्जी के लिए, जिसमें पील्स बनते हैं या इचिंग रहती है या एंजियोडेमा तक कंडीशन चली भी जाती है. ऐसी मतलब एज सिंपल इचिंग और एज वर्स्ट एज एंजियोडेमा, इस तरह की डिजीज रहती है या अर्टिकेरिया और एलर्जिक जो भी हमारे डर्मेटोसिस हैं उसमें. तो उसमें हम बताया जाता है दो तरह से डाइट को कंट्रोल करते हैं. अगर सपोज हम डाइट को रीजन मानते हैं वहाँ पर, तो पहला तरीका है सिंगल फैक्टर एलिमिनेटिव डाइट, यानी कि एक फैक्टर से शुरू करेंगे डाइट को और धीरे धीरे उसमें एड ऑन करते जाएंगे डिफरेंट डाइट को, एक्सप्लेन इट इन नेक्स्ट. और दूसरा है अ डाइट डायरी. तो पहला हम डिस्कस करेंगे सिंगल फैक्टर एलिमिनेटिव डाइट. यहाँ पर हम पेशेंट को क्या करते हैं, एक फूड स्टफ से शुरू करते हैं, जैसे कि सपोज हमने बॉइल्ड मिल्क से शुरू करके इसको 3 दिन के लिए एज ए डाइट बॉइल्ड मिल्क देंगे. देखिए हर पेशेंट में करने की जरूरत नहीं, सिर्फ उन पेशेंट में जिसमें एलर्जिक डर्मेटोसिस है एंड वी आर सस्पेक्टिंग डाइट एज द रीजन. हर जगह ये नहीं यूज किया जा सकता. हर जगह के लिए जो मैंने बताया वो सात्विक डाइट है, वो कॉमन है, वो जनरलाइज है हर स्किन डिसऑर्डर के लिए. लेकिन ये जो मैं सिंगल फैक्टर एलिमिनेटिव डाइट बता रही हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ उस तरह की डिजीज के लिए जहाँ पर हम डाइट को रीजन मान रहे हैं. और इसमें हम पेशेंट को एक फूड स्टफ से शुरू कर देते. फॉर एग्जांपल हमने बॉइल्ड मिल्क से शुरू कर दिया, 3 दिन के लिए उसको बॉइल्ड मिल्क पर रखा. अगर डिजीज नहीं हुई, 2 संभावनाएं होंगी, या तो उसकी डिजीज कंट्रोल हो जाएगी या उसकी डिजीज कंट्रोल नहीं होगी. जब डिजीज कंट्रोल रहेगी उसकी, डिजीज मतलब कि उसको इचिंग नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो क्या करेंगे हम, उसको एक और फूड स्टफ ऐड कर देंगे. ठीक है, तो एक और फूड स्टफ में मोस्टली हम जैसे सपोज वीट, जो कि एसेंशियल है, वो ऐड कर. तो दूध और वीट के साथ 3 दिन कंटिन्यू करेगा. इनकेस फिर नहीं कोई फ्लेयर अप होता है तो फिर हम तीसरा ऐड कर देंगे. सपोज हमने फैटी एसिड्स डाल दिए, फिर 3 दिन वैसे रखेंगे. फिर ऐसे 3 दिन तक करते करते अगर हमें कुछ भी मतलब एक नॉर्मल डाइट तक आती, अगर हमें कुछ नहीं मिलता है, तो वी विल कंक्लूड दैट कि डाइट में कोई प्रॉब्लम नहीं है और उसको यही नॉर्मल डाइट लेनी है. लेकिन अगर बीच में हमें कोई एलर्जन मिल जाता है, कोई फ्लेयर अप होता है किसी डाइट के इंट्रोड्यूस करने पर, 3 दिन में उसका रिस्पॉन्स एक एवरेज टाइम रखे मिल जाता है, तो फिर उसको पेशेंट को एडवाइस करेंगे कि वो उस पर्टिकुलर फूड स्टफ को ना ले. सपोज कोई दाल इंट्रोड्यूस करने पर उसको डेवलप होना शुरू हो गया कोई भी फ्लेयर, तो उस दाल के लिए फिर उसको इंडिकेट किया जाएगा कि उस तरह की दाल ना ले. और इनकेस अगर सपोज बॉइल्ड मिल्क देने पर डिजीज पर बॉइल्ड मिल्क देने पर ही उसको डिजीज फ्लेयर अप रहती है, परसिस्ट करती है, तो हम बॉइल्ड मिल्क को हटाकर वो जो सिंगल फूड स्टफ शुरू करना था वो हमारा रहेगा बॉइल्ड राइस विद शुगर. यहाँ पर एक्चुअली ऐसा माना जाता है कि एक साथ पेशेंट बॉइल्ड मिल्क और राइस के लिए कभी भी एलर्जिक नहीं हो सकता. तो अगर मिल्क उसको
कुक नहीं कर रहा है तो हम बॉइल्ड राइस लेके उसको शुरू कर सकते हैं। 3 दिन बॉइल्ड राइस लेने पर अगर हमें रिएक्शन नहीं मिलता है तो फिर वैसे ही फोर स्टेप शुरू करेंगे जैसे हमने बाकी सबके लिए बॉइल्ड मीट के लिए किया। तो ये एक थोड़ा कम्बरसम और टेडियस प्रोसेस है। इससे इजी है डाइट डायरी मेंटेन करना, जो सेकंड बात मैंने कही कि डाइट डायरी में क्या होता है, पेशेंट 30 दिन के लिए नंबर ऑफ फूड स्टफ जो रेगुलरली वो लेता है उसकी, मतलब जैसे हर पर्सन के डाइट में हफ्ते 10 दिन बाद वो प्रीवियस डाइट रिपीट होती ही है, तो वो अपना एक एवरेज सा माइंड में बनाकर चले 15-16 आइटम्स लिख लेगा उस चार्ट के आगे और 30 डेज की डेट डाल लेगा और पूरे दिन में ऑब्जर्व करेगा कि उसने उन 15-16 में से क्या लिया है जो वो कॉमनली लेता था, उनके आगे वो क्रॉस क्रॉस करेगा और एट द एंड ऑफ द डे बॉटम में वो मेंशन करेगा क्या वो बेटर हुआ, वर्स हुआ या एक्यूट कोई फ्लेयर अप हुआ। इस तरह से वो स्टेटमेंट हर जगह देगा। तो एट द एंड ऑफ द मंथ वो एक कंक्लूड करने में सक्षम होगा कि मुझे किस प्रोडक्ट से एलर्जी हो रही है। डाइट डायरी इज सिंपल प्रोसेस, पेशेंट पर बोझ भी नहीं डालता है और पेशेंट इजीली कोप मतलब फिजिशियन के साथ जो है उसको सहयोग रहता है इस तरह से डाइट डायरी मेंटेन करने में। अगर हम इसका निचोड़ निकालें तो मोस्टली एलर्जेंस जो निकलते हैं वो हमारी प्रोटीन डाइट से या वेजिटेरियन डाइट से या केवल फ्रूट कोई या कोई सिंथेटिक केमिकल जो प्रिजर्वेशन के लिए यूज़ किया जाता है, स्पेशली चाइनीज फूड में यूज़ किया जाता है कोई जीनोमोटो को डिफरेंट सॉसेस, तो वो के मोस्टली वो एलर्जन मिलते हैं और पेशेंट को फिर आगे के लिए उसमें, क्योंकि ट्रीटमेंट से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है पेशेंट को उस पर्टिकुलर एलर्जन से दूर रखना। यहाँ पर एक मेजर रोल क्रूशियल रोल प्ले करती है डाइट। नेक्स्ट है सिबोरिक कंडीशन में डाइट। सिबोरिक कंडीशंस जैसे डैंड्रफ हो गया, ग्रीजी स्केल वाला डैंड्रफ हो गया या फिर एक्ने, इन कंडीशंस में डाइट का रोल कुछ तो मेजर रोल मानते हैं और कुछ जो है कंट्रोवर्शियल मानते हैं। जैसे जिन ऑथर की मैं बात कर रही हूँ इनका मानना है कि सिबोरिक कंडीशन में पेशेंट को विटामिन ए रिच डाइट लेनी चाहिए जो कि मिल्क एग्स फिश मटन इनसे मिलती है, बिकॉज विटामिन ए जो है वो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि हीलिंग में हेल्प करता है और इससे सीबम जैसे जिस पर्सन मतलब रिसर्चेस हुई हैं जिन्होंने बताया है कि विटामिन ए जिस पर्सन में सफिशिएंट रहता है उसकी सीबम प्रोडक्शन भी कम होती है, इसलिए विटामिन ए रिच डाइट उन्होंने रिकमेंड की है। जबकि स्टार्च रिच डाइट और फैट रिच डाइट जो है उन्होंने मना किया। स्टार्च रिच डाइट जैसे व्हाइट पंडी रूबी राइस सारी पेस्ट्री केक्स ये एक सिबोरिक कंडीशंस वाले या एक्ने वाले व्यक्ति को अवॉइड करनी चाहिए। इन्हें शुगर भी अवॉइड करनी चाहिए क्योंकि शुगर का जैसे मैंने बताया था शुगर जो है रेस्ड शुगर या हाइपरग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले डाइट लेने पर क्या होता है इंसुलिन का स्तर बढ़ जाता है शरीर में और बड़ा इंसुलिन जो एंड्रोजन को स्टिमुलेट कर एंड्रोजन मेजर रोल प्ले करते हैं सीबम प्रोडक्शन के लिए या स्पेशियस ग्लैंड को स्टिमुलेट करने के लिए और ज्यादा सीबम प्रोडक्शन करें। तो वन शुड अवॉइड हाइपरग्लाइसेमिक इंडेक्स वाली डाइट इन एक्ने सिबोरिक कंडीशन। और एक रिसर्चेस भी आई थिंक रिसर्चेस के बजाय इंसान को खुद पर भी थोड़ा देखना चाहिए कि क्या मुझे डाइट मेरी चीज को एक्सक्रिएट कर रही है या घटा रही है। ये पेशेंट पर भी बहुत ज्यादा रोल प्ले करता है। तो कईयों में क्योंकि रिसर्च जो है कुछ एक सैंपल को लेकर हुई होती है, पूरी पॉपुलेशन को लेकर नहीं होती है, तो
रिसर्चेस बिल्कुल सही कह रही हैं या नहीं कह रही हैं, वो एक पेशेंट का खुद का लेवल ही होता है देखने के लिए कि क्या मुझे ये डाइट सूट कर रही है। ठीक है, शुगर से अगर उसको लगता है कि एक्सपेरिमेंट कर रही है तो छोटे बट किसी को हरी हुई चीजें वो लगता है कि उसके एक्ने को उसके सिगोरिया को बढ़ा रही है तो वन शुड अवॉइड दैट थिंग। लेकिन एक प्रिंसिपल तो हमेशा रहेगा कि उसे फ्रेश वेजिटेबल्स और विटामिन ए रिच डाइट जरूरी है ताकि वो उस कंडीशन को नेक्स्ट जो मरीज है उसको मतलब फायदा जो पायोडर्मा जिसमें रिकरेंट पॉलीसिस होते हैं, इसमें बाहर से स्वीट चीजें नहीं लेनी है बिकॉज ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ने पर और वो इन डिजीज को ट्रीटमेंट होने देता है। तो वन शुड अवॉइड स्वीट स्टॉची कंसेंट्रेटेड स्टार्च इवन की जो फूड्स ज्यादा बॉडी में बढ़ा सकते हैं वो भी और कुछ ज्यादा और प्रोटीन लॉस हो जाता है। ऐसे कंडीशन में हमें कोशिश करनी चाहिए कि ड्यूरिंग जब उस व्यक्ति का तो होता है तो मिनरल्स भी केयर की पेशेंट को प्रोटीन रिच डाइट प्रोवाइड कराई जाए जिसमें कि भरपूर मिनरल्स और नेक्स्ट हम एक और डिजीज है एक्जिमा, मोस्ट कॉमनली फाउंड डिजीज है जो मिलती है। तो ये भी अगर हम पेशेंट को कहें कि अपना सॉल्ट इनटेक कम रखें और डाइट लाइट रखें, जैसे मैंने पहले बताया था सात्विक डाइट रखें, तो इसका जो एक्जिमेटस लीजन्स हैं वो बहुत जल्दी हील करते हैं। और दूसरा जो जिनकी मैं बात कर रही हूँ डॉक्टर पी एन बैल जी रेनोन डर्मेटोलॉजिस्ट, उनका अपना एक प्रैक्टिस का ये पाल था कि वो अपने पेशेंट को एक्जिमा के पेशेंट को खासकर मिल्क और राइस ही देते थे 3 दिन के लिए। इस तरह की डाइट क्या करती है, एक डिटॉक्सिफिकेशन का काम करती है, हेल्प्स टू डिटॉक्स द बॉडी क्विकली। जब उनका मानना था कि जब बॉडी डिटॉक्स रहेगी तो उसकी रिकवरी भी स्पीडी होगी। ठीक है, इसी तरह अगर एंडोजीनस एक्जिमा या अर्टिकेरिया है तो ऐसे व्यक्ति को भी एक ब्लैंड डाइट जिसमें सिंपल सब्जी चपाती हो सकती है और साथ में विद रिस्ट्रिक्शन ऑफ टी कॉफी एंड अल्कोहल, ऐसा डाइट उस व्यक्ति को देना है फॉर 4 to 12 weeks। तो ही माइट हैव ऑब्जर्व्ड दीस थिंग्स इन हिज प्रैक्टिस, दैट इज व्हाई ही हैज नोटेड इट डाउन इन हिज बुक ऑल दीस थिंग्स विद स्पेशल इम्पोर्टेंस। नेक्स्ट डर्मेटाइटिस बच्चों में आम देखी जाने वाली समस्या है, इसमें बेसिकली डिजीज, लेकिन फिर भी अगर हम इसमें बच्चे की डाइट पर फोकस रखते हुए उसको ऐसी डाइट प्रोवाइड कर रहे हैं फुल ऑफ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स स्पेशली विटामिन ए डी एंड के, तो उस पर डर्मेटाइटिस के जो अटैक्स हैं वो काफ़ी लेट होंगे। ठीक है, इसके अलावा एक डिजीज है डर्मेटाइटिस हर्पेटिफॉर्मिस जो कि ग्लूटेन सेंसिटिविटी के कारण होती है, उसमें तो मेजर रोल रहता है डाइट का। और एक सीकेडी के पेशेंट होते हैं क्रॉनिक किडनी डिजीज जिसमें यहाँ जाती है, लो प्रोटीन डाइट और फूफा वाली डाइट जो है हेल्प करती है उसकी इचिंग को कंट्रोल करने में। और इसके अलावा लास्ट में मैं आपसे बस यही अपने लेक्चर को इसी के साथ एंड करूंगी कि जो जितनी भी मैंने अभी तक आपको सारी चीजें बताई ये हमें डाइट से लेनी है ना कि सप्लीमेंटेशन से लेनी है। सप्लीमेंटेशन शुड बी अवॉइडेड, सप्लीमेंटेशन इज ओनली नीडेड अगर पेशेंट उस पर्टिकुलर डिजीज से सफर कर रहा है। एक हेल्दी पर्सन को होलसम डाइट से ही अपनी कमियां पूरी करनी है और
जितनी भी ये चीजें बताई है इनकी सप्लीमेंटेशन सिर्फ और सिर्फ पेशेंट में यूज करनी है, ना कि कोई हेल्दी पर्सन इसको ले, बिकॉज ये सारे भी अगर सप्लीमेंटेशन एक्सेस में हो जाए, डोजेज एक्सेस में हो जाए, तो वो डायरिया, ब्लीडिंग और डिफरेंट टॉक्सिक रिएक्शन प्रोड्यूस करती हैं। तो इसी के साथ मैं अपना लेक्चर खत्म करती हूँ। आई होप कुछ शायद आप लोगों को पता चला हो, या कुछ नहीं पता चला तो यू कैन आस्क मी। थैंक यू मैम। मृदु मैम, आर यू देयर? Yes, ma'am. Thank you. Thank you so much. Hello. Hello. Okay. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you for. No. Hello. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. We are so appreciative of you taking the time to share your wisdom, insight, and knowledge with us. Our delegates will greatly benefit from your amazing topic, role of diet in skin disorders. Thank you so much, ma'am. Okay. Thank you, all the delegates. Thank you so much. Next lecture will be held on 6th of August at 6 p.m. by Dr. Pooja Makhnotra in Rachna Sharir from Rajiv Gandhi Ayurvedic College, Paprola. Till then, wishing you all good health and happiness. Shiva Te Panthan, let your paths be auspicious. Thank you all.